प्रथमतः या ठिकाणी सर्वांना नमस्कार पा संकलित मूल्यमापन द्वितीय सत्र वार्षिक परीक्षा इयत्ता पाचवी विषय हिंदी पा इयत्ता पाचवीची आपल्याला पॅचच्या प्रश्नपत्रिका येणार आहेत पण हिंदी या विषयाची या ठिकाणी पॅटची प्रश्नपत्रिका नाही त्याचबरोबर वार्षिक परीक्षेसाठी आपल्याला आपल्या स्तरावरती प्रश्नपत्रिका तयार करायच्या आहेत अत्यंत चांगल्या प्रकारची ही प्रश्नपत्रिका या ठिकाणी मी तुम्हाला दिलेली आहे जर तुम्हाला डाउनलोड करून घ्यायची असेल तर डिस्क्रिप्शनमध्ये लिंक दिलेली आहे त्या लिंकला क्लिक करून तुम्ही ही प्रश्नपत्रिका डाउनलोड करू शकता आणि विद्यार्थ्यांना देऊ शकता चाळीस गुणांची ही आपली लेखी परीक्षा या ठिकाणी होणार आहे हिंदी विषयाची त्याची उत्तरं आणि त्याचं उत्तराचं स्पष्टीकरण आपण या व्हिडिओमध्ये पाहणार आहोत चला तर मग लगेचच आपण व्हिडिओला सुरुवात करू पा प्रश्न पहिला आहे कोष्टक मेसे उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानोकी पूर्ती करो गुण आहेत पाच गुण सहनशील बन डॅश डॅश जैसे मिलजुल करते जनकाम पा सहनशील बन धरती जैसे मिलजुल करते जनकाम म्हणजे या ठिकाणी पहिली जी रिकामी जागा आहे तिचं उत्तर आहे धरती त्यानंतर दुसरा आहे पहा सावित्रीबाई फुले का जन्म डॅश डॅश दिवस के रूप मे जाता आहे पहा सावित्रीबाई फुले का जन्म बालिका दिवस के रूप मे जाता आहे पहा या प्रश्नपत्रिकेचं वैशिष्ट्य म्हणजे एकाच पेजवरती चाळीस मार्काचे प्रश्न आपल्याला विद्यार्थ्यांचे या ठिकाणी विद्यार्थ्यांना लिहिण्यासाठी जागा असेलच त्याचबरोबर एकाच पेजवर बसणारी ही प्रश्नपत्रिका आहे त्याच्यामुळं अत्यंत चांगल्या प्रकारची प्रश्नपत्रिका आहे पहा नक्कीच तुम्ही काय करा या डिस्क्रिप्शनमधील लिंकला क्लिक करून ही प्रश्नपत्रिका डाउनलोड करा आणि विद्यार्थ्यांना द्या पा तिसरी रिकामी जागा आहे य आजादी नाही मिली है हमे डैश डैश में पा यह आजादी नहीं मिली है हमें किसी से भीक में त्यानंतर चौथा आहे पा एक दिन डॅश डॅश पर तीन स्त्रिया पाणी भर रही थी एक दिन पनघट पर तीन स्त्रिया पाणी भर रही थी पाचवी रिकामे जागा आहे पा दोनो भाई भर आई दोनों भाइयों की आखे आई अशा पद्धतीने या ठिकाणी आपल्याला पाच पाच गुण जर मिळवायचे असतील तर या पद्धतीने आपण रिकाम्या जागा योग्य लिहिणं गरजेचं आहे त्यानंतर प्रश्न दुसरा आहे निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर एक एक वाक्य मे लिखो गुण आहेत आहे पाच गुण आहे पा बीच का पडा उसका उत्तर है किसी नदी के किनारे बीज पडा था बीज का पडा था किसी नदी के किनारे बीज पडा था पहिली श्री का बेटा किसके नाम बता देता था पहली श्री का बेटा तारों का नाम बता देता था मुझे पहली श्री का बेटा जो तारे थे तारे के नाम बता देता था कौन कौन से दिवस हमारे राष्ट्रीय त्यौहार है तीसरा प्रश्न है कौन कौन से दिवस हमारे राष्ट्रीय त्यौहार है स्वतंत्रता दिवस स्वतंत्रता दिवस गणतंत्र दिवस हमारे राष्ट्रीय त्यौहार है उसके बाद भारत के लोग किसके लिए हरदम तैयार रहते हैं उसका उत्तर है भारत के लिए भारत के लोग हरदम देश पर मर मिटने के लिए तैयार रहते हैं पांचवा प्रश्न है बच्चों को बंदर कौन मानता है बच्चों को बंदर सुदामा मानता है बच्चों को बंदर कौन मानता है उसका उत्तर है बच्चों को बंदर सुदामा मानता है प्रश्न तीसरा है नीचे लिखे वाक्य किसने किसे कहे हैं इसके लिए गुण है चार व्याख्यान देने जा रहा हूं यह किसने कहा तो पहली श्री के पुत्र ने अपने मां से कहा पहली श्री के पुत्र ने अपने मां से यानी उस श्री से ही कहा। दूसरा है चलो झुकझुक गाड़ी खेलते हैं। उसका उत्तर है वर्ष ने बच्चों से कहा क्या चलो झुकझुक गाड़ी खेलते हैं वर्ष ने बच्चों से कहा निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखो सुनामी क्या है सुनामी आने पर क्या करना चाहिए देखिए यह जो प्रश्न है वह चार गुण के लिए है एक प्रश्न दो गुण के लिए यहाँ पर दिया हुआ है सुनामी क्या है अन्य सुनामी आने पर क्या करना चाहिए समुद्र के तल में भूकंप आने पर ऊंची ऊंची लहरें उत्पन्न होती है यह सुनामी है सुनामी आने पर इस इलाका तुरंत छोड़ना चाहिए क्योंकि वहाँ पर बाढ़ की बहुत संभावना होती है इसीलिए सुनामी आने के बाद हमें इस इलाके को छोड़ना जरूरत है उसके बाद दूसरा प्रश्न है आजकल लड़कियाँ किन क्षेत्रों में आगे बढ़ रही है उसका जवाब है समाज सेवा शिक्षा विज्ञान संगीत प्रशासन शोध कार्य खेलकूद आदि हर क्षेत्र में लड़कियां आगे बढ़ रही है इस प्रकार के प्रश्न के उत्तर देने के बाद हमें चार गुण मिलने वाले हैं उसके बाद प्रश्न चौथा है अनिम्नलिखित वाक्य में उचित विराम चिन्ह लगाओ इस मैं ही बीज हूं मैं ही अंकुर हूं इसे इस वाक्य में क्या करना है विराम चिन्ह का प्रयोग करना है तो अवतरण चिन्ह का प्रयोग किया है मैं ही बीज हूं मैं इसके आगे दुहेरी अवतरण चिन्ह हूं के बाद डैश डैश करके मैं ही अंकुर हूँ यहाँ पर क्या दंडा उसके बाद भैया आप बाल बच्चे वाले हैं इस वाक्य में भैया के आगे चिन्ह उसके बाद चिन्ह आप बाल ब, बाल के बाद डैश संयोग चिन्ह बाल संयोग चिन्ह बच्चे वाले है इसके बाद दंडा इस प्रकार का विराम चिन्ह का प्रयोग हमें करना चाहिए था करना चाहिए इस प्रकार का हमने जब विराम चिन्ह का उपयोग करने के बाद हमें दो गुण मिलने वाले है उसके बाद ब है निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द लिखो पानी का समानार्थी शब्द है जल सवेरा यानी सुबह पंछी यानी पक्षी लाडला यानी प्यारा निम्नलिखित वाक्य के वचन बदल कर लिखो पा यहाँ पर हमें वचन बदलना है आख आखे माला मालाए चश्मा चश्मे पेटी पेटिया उसके बाद प्रश्न पांचवा है पा केवल तीन तीन गुण के लिए है यह समानार्थी शब्द देखिए कि भी तीन गुण के लिए थे और वचन बदलने के यहाँ पर चार दिए हुए केवल तीन ही हमें क्या करना है हल करना है और उसको हमें क्या मिलेंगे तीन गुण मिलने वाले हैं चार भी हल किया तो कोई बात नहीं है पर गुण हमें कितने ही मिलेंगे तीन ही मिलने वाले हैं प्रश्न पांचवा है <coughs> निम्नलिखित शब्दों के विरुद्धार्थी शब्द लिखो केवल तीन रात दिन रात छोटा बड़ा ऊपर नीचे आगे पीछे उसके बाद रिक्त स्थानों में विरोधी लिंग के शब्द लिखो यहां पर लिंग बदलना था नाग नागिन बिलाव बिल्ली बैल गाय बंदर बंदर ही इस प्रकार केवल तीन लिंग बदलने पर हमें तीन गुण मिलने वाले हैं यहाँ पर मैंने चार ही जो लिंग है उसका हल दिया हुआ है उसके बाद उचित शब्द बनाकर लिखो मुझे या ठिकाणी इस शब्द को क्या करना है हमें उचित ढंग से लगाकर लिखना है और वह अर्थपूर्ण शब्द होना चाहिए पा इचा यह अर्थपूर्ण शब्द नहीं है इसके जो शब्द है वह उचित लगाकर अर्थपूर्ण शब्द बनता है वह है चार पाई उसके बाद लाशा डपा यानी पाठशाला और तीसरा है वाल रिफू फु, मुझे फुलवारी इस प्रकार हमें अर्थपूर्ण शब्द बनाकर लिखने थे गुण थे तीन उसके बाद सही विधान के सामने बराबर का टिक करना है और गलत विधान के सामने गलत या चिन्ह का लगाना है देखिए पहला है शिक्षा हमें स्वावलंबी और सजग बनाती है सही है इसीलिए उसके सामने बराबर का चिन्ह दिया हुआ है बालिका दिवस 30 जनवरी को मनाई जा मनाया जाता है यह विधान गलत है इसीलिए उसे क्रॉस किया है बालिका दिवस 3 जनवरी को मनाया जाता है तीन यहाँ पर क्या दिया है तीस दिया है दोनों भाई खलियान में सोए थे यह विधान गलत है इसीलिए उसे क्रॉस किया है साइकिल का पहिया रुत्ताकार होता है यह विधान बराबर है इसीलिए सही किया है बराबर का निशान दिया है सवीस जनवरी हमारा राष्ट्रीय त्यौहार है यह विधान भी सही है इसीलिए यहां पर बराबर बराबर का चिन्ह दिया हुआ है इस प्रकार आज हमने यत्ता पांचवी कक्षा की जो हिंदी विषय की प्रश्न पत्रिका है उस प्रश्न पत्रिका के प्रश्न का सही से हल यहां पर किया हुआ है आपको यह प्रश्न पत्रिका डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है उस लिंक पर जाकर यह प्रश्न पत्रिका आप डाउनलोड कर सकते हैं और